कौवा है और मैं आपको ये रखे ये बकरी है बोली ये रखे गोट पैरा बाबरी नस्ल और आपको बोले कि एक बेड़ ये ना मैंने आपको बकरी को काटे उसका बच्चा और बाकी बच्चे गुस्सा ये देखे मंदिर कर मेरी बहन ने ना वो मारना इस साल देश की करवाती रहते हैं वो बाकी अपने दोस्त हमारे पकड़े लाते हैं कि हमारा वोट पर मजदूर लोग ये वहाँ पे बंद आई के द्वारा करूँगा मुझे मारा अच्छा अभी गाना गा रहे वो अभी नहीं यार इसने मेरे दबेश पूल का रखरी नस्ली अगर आपको देखो वोट पर बच्चा लगा तो लाइक जरूर करिएगा आपको कॉल दूँ पापा मेरे लिए रहता छोटा सा ना कॉल ना पिंकी के साथ खाते वैसे इसके बाबरी नस्ल ये जो मैंने आपने बच्ची दी थी ये बड़ी हो गई है 5 साल खिली हो गई मैं के साथ वोट पर था पापा समान